बताइए। मैं तिलक नगर से आई हूँ दिल्ली से। मेरे ना काफ़ी टाइम से सर्वाइकल तो मुझे रहता है, लेकिन इस बार ठीक नहीं हुआ। जो मेरा हेड है वो नेक कैसे तो होल्ड नहीं कर पाता। ओके, कोई और ट्रीटमेंट कराया इसका आपने? फिजियोथेरेपी कराई थी पहले। अच्छा, और कोई ट्रीटमेंट? कपिंग वगैरह। अच्छा अच्छा। मेडिसिन ले रहे हैं, मेडिसिन भी ले रही हूँ। और इनका MRI और एक्सरे वगैरह सब है। और मेरे ना बैक में सेंटर में साइडों पे काफ़ी पेन रहता है। ओके, अच्छा, ये कपिंग कराई हुई है आपने? कल ही कराई है मैंने, फर्स्ट सिटिंग ही ली है कल। मेरे हस्बैंड ने आपको उसमें देखा, इनके फ्रेंड भी यहीं से ठीक हुए हैं। ये राइट पेन है लेफ्ट पेन है दबाने का? दोनों साइड ही है। दोनों साइड बराबर है। ये दोनों टाइट है। ये वाला? और यहाँ दबाने से उतना ज़्यादा नहीं है। हाँ। पेन किलर भी मैंने खा रखी है अभी तक। अच्छा, पेन किलर भी खा के आए हैं? हाँ, मेरे बहुत तकलीफ, काफ़ी तकलीफ और चलती ये है। वाला? ये यहाँ पे है सर, लेकिन दबाने से है। दबाने हाँ, से ये है। टाइट, ये सारा टाइट आता है। और ये साइडों पे ये बहुत ज़्यादा पेन रहता है। अब मैट्रेस का स्प्रिंग वाला यूज करते हैं? कॉर्ड फॉर्म का ही है। कॉर्ड फॉर्म का करते हैं या स्प्रिंग वाला करते हैं? स्प्रिंग वाला तो नहीं है। लंबा रीजन में भी है। नीचे लोअर बैक में ही पेन आता है? आता है, यहाँ पे ज़्यादा आ रहा है और नीचे भी आता है। अच्छा, ये ज़्यादा आ रहा है? ये ज़्यादा आ रहा है और नेक पूरी टाइट, ये यहाँ से बिल्कुल टाइट हो जाता है। बिल्कुल मन कर रहा लेट ही रहूँ बस, ये ऊपर। मेडिसिन काफ़ी खा ली है, लेकिन कोई B12 D3 सब मतलब इंजेक्शन लिए, सब लिए, क्या कोई कमी ऐसी दिखी भी नहीं। थायराइड है कुछ। और बाजू तक आ रहा था ये पेन। दोनों बाजू में बराबर आता है? एक में आ रहा है, राइट में ज़्यादा आता हाँ है, जी। लेफ्ट में नहीं आता? नहीं, यहाँ पे आ रहा है साइड, कोनी पे बहुत। कभी चेंज होता है, राइट लेफ्ट चेंज होता है? नहीं, ऐसा नहीं, राइट में ही आ रहा है, हाँ। शूज है आपको राइट में ही आ रहा राइट में है। ही। और बैक में? बैक में दोनों साइड है पूरा, काफी है। अच्छा, काम करते हैं तो कम हो जाता है थोड़ा? नहीं, ऐसा तो नहीं है, ज्यादा या rest time पे? एक्सर्शन से ज्यादा हो जाता है। एक्सर्शन से ज़्यादा होता ऐसा है, लग- मूवमेंट से ज़्यादा होता है। अच्छा, यहाँ दबाने से राइट पेन है लेफ्ट पेन है आपको? इधर ही है, right। राइट में है। स्टूल मोशन कैसा आता है, बार बार आता है? नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन है। एक ही बार आता है दिन में? हाँ जी। इसमें भी थोड़ी प्रॉब्लम आई है, जो MRI कराया है ना यहाँ पर, नर्व कंप्रेशन आ रहा है। नर्व कंप्रेशन तो यहाँ पे आ रहा है, आ रहा है। यहाँ पे तो आपकी स्पाइन की एडजस्टमेंट आउट है, हाँ, आउट है। ठीक है ना? हम्म। कंप्रेशन इस पार्ट पे आ रहा है, वो एक अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। हाँ। ये जो दर्द आपको आ रहा है ये डिफरेंट है, और जो आपका नर्व हाँ। कंप्रेशन है वो डिस्क बल्ज है, वो अलग चीज़ है।
रिलैक्स, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, रिलैक्स। ठीक है। ये कोई दर्द है? दर्द हाँ? दर्द यहाँ नहीं है, ये ठीक है। ये दर्द है। ठीक है। जो आपकी तकलीफ थी और जैसे उससे आप जो एक्सपीरियंस था, आप उससे परेशान थी, तो पूरा डिटेल में बताइए और क्या क्या ट्रीटमेंट्स आप ले चुके हैं। मेरे नेक में पेन था और बैक में काफ़ी पेन था। मैंने काफ़ी जगह फिजियोथेरेपी भी कराई है और न्यूरो सर्जन से भी ट्रीटमेंट लिया है। ओके। काफ़ी मुझे बेटर नहीं लग रहा था, यहाँ आके मैंने काफ़ी लाइट लग रहा है, काफ़ी बेटर लग रहा है मुझे। ओके। तो कितने साल से दिक्कत थी आपको? मुझे दिक्कत 6 मंथ से थी। 6 मंथ से थी। हाँ जी। तो आपको क्या MRI तो पुराना है ना? MRI में तो बैक में थी। अच्छा, तब बैक की थी। हाँ, अभी सर्वाइकल की अभी 6 मंथ से ही है काफ़ी। ओके ओके। तो अभी कितना % आपको रिलीफ लग रहा है? अभी तो काफ़ी लग रहा है रिलीफ। क्या परसेंटेज में बताइए। 70-80% लग रहा है वेरी गुड। तो हमारे व्यूवर्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे? कि एक बार आना चाहिए और ट्राई ज़रूर करना चाहिए। क्या लगता है क्योंकि आपको मेरा कि अच्छा एक्सपीरियंस रहा है कि आप भी आई हो, ठीक हुई हो यहाँ पे आके। तो आपको क्या लगता है कि इस टाइप की प्रॉब्लम्स का, नसों का जो इलाज है, वो क्या मेडिसिन में पॉसिबल है? मेरे हिसाब से तो नहीं है, क्योंकि मैं उससे ठीक नहीं हुई हूँ। मुझे तो ये ट्रीटमेंट ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। ओके, थैंक यू।